करने उतरते हैं तो ममता बनर्जी एक बटन दबाता है वो बटन किनको दबाता है हमारे बगल में खड़े हैं कुछ है है तो चौदह तला के ऊपर में बैठी हुई हूं मैं तो काली घाट में हराम का पैसा गिन रही हूं मेरे भाईपो के साथ अब तुम्हारा काम शुरू क्या काम तुमने बाली का पैसा लिया तुमने बाइक का पैसा लिया तुमने तुमने कमीशन लिया, घुसखुरी किया अब तुम्हारा एक बहुत अहम काम शुरू हुआ क्या शुरू हुआ के डीवाईएफआई एफ नवान्न अभियान में आया है डीवाईएफआई उत्तर कन्या अभियान में आया है डीवाईएफआई इस्लामपुर एसपीओबीएस अभियान में आया है डीवाईएफआई डीएम ऑफिस अभियान में आया है तुम जो लाठी तुम्हारा अलमारी के अंदर घुसा दिए थे वो सब निकालो निकाल करके जितना जोरदार हो सके डी के कॉमरेड को मारो पीटो उनको भगाओ तो मैं कहना चाहूंगा जो पुलिस वाले ममता बनर्जी की बात पर हमारे ऊपर लपक पड़ते हैं कि आ हुनर आजमाए आ হুনা রাজমায়ে তুম তীর আছমাও हम जिगर তুম तुम तीर आजमाओ हम जिगर आजमाए আমরা ভুলিনি মৈদুল মিদ্দাকে আমরা ভুলিনি চোপড়ার মনসুরকে মাথায় গুলি লেগেছিল মাথায় কমরেড আনসার বাবুলরা ছিলেন যখন ফোন করলাম বলছে মনসুরের গুলিটা একদম মাথায় লেগেছে কে মেরেছিল গুলি ওই হামিদুল গুন্ডা ওই হামিদুল কাল লোক ওই মমতাল লোক মনসুর কয়েক এক বছর পঞ্চায়েতের দেড় বছর হয়নি মনসুর খুন হলো এরা চায় যে খুন করে মৈদুল সুদীপ্ত বিদ্যুৎ এরা চায় সৈফুদ্দিনকে খুন করে আমাদের এই আন্দোলনকে দমিয়ে দিবে আমরা বলে দিচ্ছি আমাদের রক্তে দিয়েই আমাদের এই সংগঠন আমরা তৈরি করেছি রক্ত দিয়েই এই ডি এর পতাকাটা আমরা বহন করেছি যারা বলে যে মনসুরকে মেরে বা মনসুরের মতো কমরেডদের মেরে আমাদের শেষ করে দিবে तादेर उद्देश्य एक ता शेर उनके लिए एक शेर बोल करके कर अपनी बात खत्म करूंगा कि तुम पेट पे लात तो मार चुके अब और कितने पाव पसारोगे तुम पेट पे लात तो मार चुके कॉमरेड मंसूर कॉमरेड मोहिदुल को दिमाग में रखिए कॉमरेड सुदीप तो कॉमरेड अनिस खान को दिमाग में रखिए कि तुम पेट पे लात तो मार चुके अब और कितने पाव पसारोगे तुम रोटी कपड़ा क्या दोगे तुम कफन तक उतारोगे तुम रोटी कपड़ा क्या दोगे तुम कफन तक उतारोगे ये बाजी शहीदों की बाजी है ये बाजी शहीदों की बाजी है ये बाजी तुम ही हारोगे हर घर से मंसूर निकलेगा तुम कितने मंसूर मारोगे तुम कितने मंसूर मारोगे प्रतिटा घोर थे मंसूर मईदुल अनिस खान सुदीप्त तो विद्युत जन्म निबे जन्म निये मोदी ममता এই রাজ্যের বিরুদ্ধে লড়াই সংগ্রাম এগিয়ে নিয়ে যাবে এই কথা বলে আপনাদের আবার সবাইকে সংগ্রামে অভিনন্দন লাল সালাম দিয়ে আমি আমার কথা শেষ করছি ইনকিলাব জিন্দাবাদ ডিওয়াইএফআই জিন্দাবাদ বিপ্লব দীর্ঘজীবী হোক